जहाँ जो हम बनाने लगे हैं वो है स्लांटेड ड्रायर। इसकी हम बताएंगे वो किस तरीके से बनती है और क्या हिसाब किताब होता है उसका, सारा कुछ A to Z आलिया से लेके ये तक सारा कुछ हम बना के दिखाएंगे आपको। अच्छा, जो स्लांटेड ड्रायर होता है ना, वो उसके लिए पहले तो एक ड्रम होता है इस टाइप का, ठीक है, ड्रम हो गया। अब उस ड्रम के अंदर ना एक और चीज़ आपने करनी है, यहाँ पे लगेगा इसका वॉशिंग मशीन के अंदर एक फूल होता है जो घुमाता है कपड़ों को ना राउंड टू राउंड। मैं इसकी पिक भी लगा दूंगा अंदर ताकि आपको समझ आ जाएगी, ठीक है। तो वो फूल जो वॉशिंग मशीन के इसका वो वहाँ पे यहाँ पे लग जाएगा। अच्छा, इसमें एक और चीज़ ख्याल करना, आपने इसको यहाँ पे ना सुराख करना है। यहाँ से ये ड्रम होगा ना, ठीक है, इसको यहाँ से कर लिया सुराख, ठीक है। अगर आप स्लांटेड ड्रायर बना रहे हैं तो आपने इसके लिए जो ये ड्रम बनवाना, ये बनवाना फूड ग्रेड स्टेनलेस स्टील 304, ठीक है। इसके लिए आपने ये ड्रम बनवाना है, ये फ्रूट ग्रेड स्टेनलेस स्टील 304 में बनवाना है ये, ठीक है। ताकि अक्सर ये होता है कि अगर आप लोहे का बनवा लेंगे ना तो लोहा वक्त के साथ साथ जंग लग जाता है, जिससे फूड डिपार्टमेंट वाले आपको तंग करेंगे, ठीक है। अगर आप इस लेवल पे ये सांचा बनवा लेंगे ना, फिर आपको फूड ग्रेड का या किसी किस्म का कोई भी मसला मसाइल नहीं होगा। हेल्थ के जो भी होता है डिपार्टमेंट आपको कोई भी तंग नहीं करेगा। अच्छा, यहाँ पे करना सुराख। अब सुराख किस चीज़ से करना वो भी मैं आपको दिखाता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। उस चीज़ को कहते हैं होल सा। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। ये होता है होल सा। ये 19 mm का है। ये 19 mm का है, मतलब ये ½ इंच के सुराख के लिए, ठीक है। ये इसके लिए नहीं है, ये वैसे मेरे पास रखा हुआ था तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह का होता है। इससे ½ इंच का सुराख होगा, लेकिन ये जो सुराख है ये पूरा इंच वाला है। देख रहे हैं आप, ये वॉशिंग मशीन की शाफ्ट जो होती है वो ये ख़राब हुई हुई है। ये इस तरह सुराख होकर इसके अंदर लग जाएगी ऐसे, ठीक है। और यहाँ पे ऊपर इसके फूल लगता है जिसको घुमाए अगर कपड़े साफ़ करता है वो वाला। अच्छा, इसमें सुराख किस तरीके से करना ड्रम के अंदर, तो इस तरह का ना एक होल सा मिलता है। ये वाला जो हिस्सा है ये हमारे ड्रिल के अंदर लग जाता है, और ऐसे करके हमने इसको जब ड्रिल चलाएंगे तो ये इसके अंदर ये पहले ये घुस जाएगा वर्मा, और जब वर्मा घुस जाएगा वो एक जगह पे स्टेबल कर लेगा इसको। फिर ये राउंड टू राउंड ये जो इसके मुंह बने हुए हैं ना, ये इसका सुराख निकाल देते हैं, ठीक है। ये होल सा कहते हैं इसका। इसके ऊपर लिख भी रहा होगा, मैं आपको दिखाता हूँ। ये लिखा हुआ होल सा हाई स्पीड स्टील का, ठीक है। ये 19 mm का है, ठीक है। ये ½ इंच के सुराख के लिए है, तो ये आपने इस्तेमाल नहीं करना। आपने इसके लिए 1 इंच के सुराख वाला होल सा लेना है। ये mm में होता है, जैसे ये 19-20 का, तो 19 का तो जो इससे डबल कर ले, हाफ से फुल का कर ले, ठीक है। आप उसे दुकानदार वाले को कहेंगे ना जब हमें 1 इंच का सुराख करना उसके लिए हमें होल सा दे दे, तो आपको खुद ही दे देगा। इसमें mm का हिसाब किताब होता है, वो थोड़ा ऊपर नीचे हो जाए फिर आपके लिए मसला बनेगा। आप डायरेक्ट दुकानदार को कह दें कि मुझे होल सा दे दें, ठीक है। होल सा इसका असल नाम है, ये ऊपर लिखा हुआ होल सा। अच्छा, इसकी मदद से सुराख कर लेना आपने। फिर ना इसको ना इसके अंदर आपने इस तरीके से लगाना है कि इसके पीछे पहले आपने लगानी है समद बोर्ड। समद बोर्ड को आपने अच्छे तरीके से लगा के उसकी प्रॉपर सीलें वगैरह बिठा लेनी है, ठीक है। फिर उसके बाद आपने इसको इसके अंदर फिट करना है, नीचे से चारों नट टाइट कर देने हैं, ठीक है। यानी किसी किस्म की फिर लीकेज वगैरह नहीं रहेगी। इसके नीचे जैन भी रखना है, जैन होता है, ठीक है। वो रख के सिलिकॉन लगा के इसको बिठा के टाइट करके नीचे से इसकी प्लेट लगा के इसको टाइट कर देनी है। ख़राब है ये, देखें ना इसकी ये निकली हुई है सारी, ये चूड़ियाँ सी इसकी रिंग इसकी। इसके ऊपर हमारा वो फूल लग जाएगा, या जहाँ पे सुराख लगा हुआ है, ये सुराख सब बना हुआ ना ये नट के लिए,
यहाँ पे वो हमारा जो ऊपर वाले वॉशिंग मशीन का जो फूल का ऊपर वाला हिस्सा होता है वो इसका वो यहाँ पे लगता है, ठीक है। लेकिन आपने इसके आगे फूल नहीं लगाना। अच्छा, इससे आगे का फंक्शन आपको बताता हूँ। इसके लिए ना आपने लोहे के रॉड ले लेने, सरिये, ठीक है। ये अगर आप लोहे के सरिये नहीं ले रहे, आपने इसके लिए ना एक प्लेट बनवा लेनी गोल, ठीक है। उसी को कहना फूड ग्रेड स्टेनलेस स्टील का, जहाँ से आप बनवाएंगे ना, एक गोल प्लेट बनवा लें अपने ड्रम के साइज़ के हिसाब से। ये जो आपका ड्रम है ना, इसके साइज़ के हिसाब से। अब वो जो प्लेट होगी ना, उसके अंदर एक छोटा सा सुराख करना है और यहाँ से वो नट टाइट कर देना है, ठीक है। या फिर गोटी इसके ऊपर रख के आपने उसके से वेल्ड करवा लेना, वो आपकी मर्ज़ी है। इसके ऊपर रख के कर देंगे। और इसके अलावा इसके साथ आप उसके ज़्यादा बेहतर आप इसको इसके साथ वेल्ड करवा दें। अच्छा, मैं ये कहता हूँ जो प्लेट होगी ना आपकी, जो ये इसके अंदर इसके ऊपर अपने यहाँ पे वेल्ड करवा लेने हैं। समझो ये हिस्सा आपका लग गया, ये इतना सा हिस्सा आपका बाहर आ गया। ये वाला जो नट है ना, इसकी जगह पे आपने प्लेट वेल्ड करवा लेनी है। अच्छा, ये इस तरीके से प्लेट आपकी होनी चाहिए। अभी मैं आपको बना के दिखा देता हूँ, ठीक है। ये प्लेट आपकी यहाँ तक होनी चाहिए। ये आपके यहाँ पे ऐसे इस हिस्से के साथ इसके ये वाले हिस्से के साथ इसको वेल्ड कर देंगे। अच्छा, इसको वेल्ड कर दिया। अच्छा, वेल्ड करने के बाद इसके ना यहाँ पे सरिये लगाएंगे वो। जैसे एक सरिया इधर हो गया, क्योंकि प्लेट गोल होगी तो ऐसे ना मुख्तलिफ सरिये लग जाएंगे इसके आसपास। एक यहाँ पे हो गया, एक थोड़ा सा आगे हो गया, एक थोड़ा सा इधर हो गया। यानी एक शिकंजा टाइप आपने इसको बनवा लिया, ठीक है। अब इसकी जो होगा ना हिसाब किताब कुछ इस तरीके से होगा। ये ऐसे, ये ऐसे, यानी ये सरिये वेल्ड होने के बाद इस तरह से सांचा बन जाएगा। यानी ये साइड पे सरिया आ गए, ठीक है। ये प्लेट आपके नीचे लगी हुई होगी, या इसके ऊपर आपने ऐसे सरिये इसको लगवा लेने हैं, ठीक है। ये पतरियाँ लगवा लें, ये सरिया लगवा लें, आपकी मर्ज़ी है, ठीक है। और इसके साथ आपने ये करना है, कोशिश करना है कि सरिया यहाँ से शुरू हो, यहाँ से वेल्ड हो जाए। सरिया इधर से इधर हो, प्लेट के नीचे, फिर ये सरिया इधर से इधर हो या इधर से इधर हो। अगर आप प्लेट नहीं लगवा रहे को सरिया को इस तरीके से लगवाना है कि पहले सरिया यहाँ तक है, फिर इसको वेल्ड करके ऊपर तक ले गए। ये सरिया यहाँ तक है, फिर इसको कट करना सरिया को, फिर ऊपर से आपने वेल्ड कर देना। यानी इस तरीके से आपने एक सांचा बनवाना है। सांचा बन गया। इसके अंदर ना जो हमारी जाली होती है, ये जाली इस तरीके से, जैसे आपने छानना देखा होगा, गंदम वगैरह में मशीनें लगा चलती हैं तो उनके नीचे एक छानना सा लगा होता है, ऐसे ऐसे हिलता रहता है तो गंदगी वगैरह साफ़ होती रहती है, दाने अलग हो जाते हैं, गंदगी अलग हो जाती है। वो छानने की जाली मिलती है। अक्सर आप गंदम वगैरह सफाई करवाने के लिए गए होंगे चक्की वगैरह के ऊपर, तो उनके पास छानने लगे होते हैं। आप ऐसे कहते भाई पहले इसकी सफाई करनी है, फिर इसकी पिसाई करनी है। तो वो सफाई करने के लिए उसे एक उसमें डालते हैं मशीन में, तो उसके नीचे एक छानना लगा हुआ जो हर वक्त इस तरह हिलता रहता है। तो उसमें एक जाली लगी होती है, ठीक है। तो वो जाली की ना आपने एक बास्केट बनवानी है। बास्केट किस तरीके से बनवानी है, मिसाल के तौर पे अब ये जो छानना जाली वाला है ना, इस तरीके से इसकी बास्केट बन गई। बास्केट बनने का यहाँ से एक पकड़ने की जगह होगी, इसको ना ऐसे फिर गोल करवा लेना है इसको, ठीक है। इसको ऐसे एक इधर से पकड़ने की जगह होगी, एक इधर से पकड़ने की जगह होगी, ताकि ये फिर जो चीज़ है ये इसके अंदर ऐसे रख देनी है। जब आपने इसके अंदर सलांटी वगैरह डाल दिए, ठीक है। अच्छा, ये फिर चलेगी तो जिससे ये जो हमारा ऑयल वगैरह होगा यहाँ पे निकल जाएगा। और इसके नीचे ना हमने यहाँ पे एक लगाना ड्रेन वाल, इधर, ठीक है। यहाँ पे लगाना हमने ड्रेन वाल, इधर मैं लिख भी देता हूँ। ड्रेन वाल, ठीक है।
ये वाला है, ये हमारा ड्रेन वाल लग गया। अब जो ये ऑयल वगैरह जो भी निकलेगा ना यहाँ से, वो इसके अंदर से यहाँ से निकल जाएगा। अच्छा, इसके ना मैं कलरिंग वगैरह आपको कर देता हूँ ताकि ना इसकी आपको जल्दी समझ आ जाएगी। ठीक है, अब जो सलांटी होती है उसका प्रसार पर हमने यहाँ पे डाली है सलांटी। ये इसका कलर मैं करता हूँ पहले, सबसे पहले ये ऐसे करते हैं। इसकी ना ये वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है, ठीक है, 10 मिनट से ऊपर चली गई है, तो इसका ना मैं एक और पार्ट बना देता हूँ। ठीक है, फिर आपको इसकी मैं मुकम्मल समझाता हूँ। ये हो गया हमारा पार्ट 1। ठीक है, फिर अब इसी के आगे से हम पार्ट 2 शुरू करते हैं। सही है, सही है। ये 1 हो गया हमारा, मुकम्मल हो गया। अब इसके आगे क्या करना है वो आपको दूसरी वीडियो में बताता हूँ।